चलो मार्केट में चलते हैं और सब्जी ले आते हैं। चलो आओ चलो। हाय मुझे बस सब्जियां प्लीज काटो चलो काटो ये बात तो काम नहीं करना है। तो पैसे दे दो। पैसे ले लो पैसे। थैंक यू। ओके बाय। सामान ले लिया चलो घर चलते हैं। अब कोई सामान मुझे नहीं पड़ेगा। जा रहा हूँ। क्या सामान आ चुका है। चलो खाना पकाते हैं। ठीक है। जल्दी खाना तो अभी दे रहे हैं। जल्दी तू भी आई है। एक दीदी तुम खा लो, एक ओजो खाएगा। ओजो दे दे के खाना खाओ। ये विराज का है। विराज नहीं खाएगा, उसको पेट भरा है लग रहा है। पेट नहीं बढ़िया। तो खाओ खाना। ओजस ये है तुम्हारा। खाना कैसा बना था? बहुत बेकार। बहुत अच्छा खाना बना है। वाह भाई। पानी दो पानी दो। ये लो पियो। चलो कुछ और पकाते हैं। बोलो दीदी भूख लगी है। इसे तो मना नहीं। साइकिल से अभी तो ओजस दीदी दो पहले मैं करूंगी ना। अरे बोलो जय। मम्मा लास्ट बोला ये तो क्यों बोलो।